व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल कुकिंग विद बिस्मा। आज हम बहुत ही मज़ेदार सी हैदराबादी चिकन बिरयानी बना रहे हैं। और चिकन बिरयानी बनाने के लिए सबसे पहले जो है हमने मसाले ऐड करने हैं, स्पाइसेस ऐड करने हैं, उसके जो है हम उन्हें ग्राइंड कर लेंगे। सबसे पहले जो है मैंने इधर कुछ साबुत मसाले लिए जो कि यूँ हैं। सबसे पहले 6 से 7 जो है आप छोटी इलायची ले लें और 2 बड़ी इलायची, 2 दालचीनी, 1 जायफल और जावित्री 1 टीस्पून। और यहाँ जो है मैंने 6 से 7 जो है लौंग ली हैं और 2 जो है कड़ी पत्ते लिए हैं। इधर जो है 1 टीस्पून जो है साबुत काली मिर्च, 2 टीस्पून जो है जीरा लिया है और 1 टीस्पून जो है कोरिएंडर पाउडर लिया। अब हम इन सारे मसालों को जो है अपने ग्राइंडर के अंदर डालेंगे और इन्हें जो है ग्राइंड कर लेंगे। सबसे पहले जो है काली मिर्च, जीरा, इसके बाद जो है कोरिएंडर पाउडर, इसको जो है मैं थोड़ा सा तोड़ लेती हूँ, जायफल जावित्री और इलायची, बड़ी इलायची, दालचीनी और लौंग। अब इसको जो है मैं ग्राइंड कर लूँगी। देखिए अब हमारा मसाला जो है वो ग्राइंड हो चुका है। अब जो है मैं इसे अपनी प्लेट में निकाल लूँगी। तो अब मैं इसे जो है साइड पे कर लूँगी और हमारा जो नेक्स्ट प्रोसेस है वो चिकन मैरिनेशन का है। अब चिकन मैरिनेशन के लिए हमें जो चीज़ें चाहिए, सबसे पहले जो है 1 किलो मैंने चिकन लिया है और इधर जो है मैंने मसाला जो अभी आपके सामने ग्राइंड की वो है। हाफ कप जो है मैंने धनिया लिया है जिन्हें मैंने बारीक बारीक जो चॉप कर लिया है। 1 टेबलस्पून लहसुन का जो है चॉप किया हुआ और 1 टेबलस्पून अदरक चॉप किया हुआ। इसके बाद इधर जो है हरी मिर्ची चॉप की हुई है, 2 से 3 आप हरी मिर्ची ले लें और चॉप कर लें इस तरह से। और 1 टेबलस्पून भर के जो है लेमन जूस और ये मैंने प्याज जो है फ्राई कर ली है, ये हम डालेंगे मैरिनेशन में। पेपरिका पाउडर जो लिया 1/4 टीस्पून लिया है, 1 टेबलस्पून या हस्बे जायका नमक, 1 टेबलस्पून जो है मैंने रेड चिली पाउडर और जर्दे का रंग जो लिया 1/4 टीस्पून है और हल्दी पाउडर 1/4 टीस्पून। अब जो चिकन मैरिनेट करते हैं, सबसे पहले जो है हमने जो मसाला ग्राइंड किया हुआ ये डालेंगे 1 टेबलस्पून भर के। इसके बाद इसमें धनिया, लहसुन चॉप किया हुआ, अदरक चॉप किया हुआ, लेमन जूस, हरी मिर्चें, हल्दी, जर्दे का रंग, रेड चिली पाउडर, सॉल्ट, पेपरिका और प्याज जो है तली भी डाल देंगे। अब इन सारे इंग्रेडिएंट्स को जो है मिक्स कर लेंगे। तो देखिए अच्छे तरीके से हर जगह जो है मसाला लग चुका है। अब जो है हम इसे 2 से 3 घंटे के लिए जो है मैरिनेशन के लिए रख देंगे। चिकन जो है मैरिनेशन के लिए मैंने रख दिया हुआ था। अब जो है हम अपने चावल जो हैं उन्हें बॉईल करेंगे हैदराबादी बिरयानी के लिए। तो चावल जो है इधर मैंने 1 किलो चावल लिए हैं, इन्हें जो है मैंने अच्छे तरीके से वॉश कर लिया। उसके बाद जो मैंने इन्हें 15 मिनट के लिए जो है भिगो कर रखा है और इसका पानी जो है मैंने ड्रेन आउट कर लिया।
और इधर जो है मैंने 1 टीस्पून जो है विनेगर लिया है, 2 मैंने हरी मिर्चें ली हैं, इस तरह से देखिए दरमियान से इसे कट लगा लिया, 2 हरी मिर्चें ली हैं और 1 टीस्पून जो है नमक लिया। अब हम अपने चावलों को जो है बॉईल करेंगे। अब इधर जो है मैंने पतीले के अंदर पानी फुल भर लिया और अब इसके अंदर जो है मैं सबसे पहले हरी मिर्चें डाल दूंगी, विनेगर और सॉल्ट डाल दूंगी। ये तीनों चीजें डालने के बाद जो है अब हम इसके अंदर जो है पानी के अंदर बॉईल आने देंगे। देखिए पानी के अंदर जो है बॉईल आ चुका है। अब इसके अंदर चावल डाल देंगे और हम चावलों को जो है 70% तक जो है मतलब पकाएंगे। तो अब हम अपने चावलों को देखते हैं। ये देखें इस तरह से, देखें 70% हो चुके हैं। अब जो हम इसका पानी जो है ड्रेन आउट कर लेंगे। चिकन को मैरिनेट हुए 3 घंटे हो चुके हैं और अब चिकन को पकाने के लिए हमें जो चीज़ें चाहिए, 1 कप जो है मैंने दही लिया है और 1 मीडियम साइज का टमाटर जिसे मैंने क्यूब्स में कट कर लिया है और 4 जो है मैंने आलू बुखारे लिए हैं और थोड़ा सा पुदीना। 1 कप ऑयल लेंगे। अब मैं इसमें जो ऑयल डाल रही हूँ और अब जो है हम अपना मैरिनेट किया हुआ चिकन डाल देंगे। हम इसमें जो है टमाटर ऐड कर देंगे। अब इसमें जो है हम दही ऐड करेंगे। पुदीना ऐड करेंगे और आलू बुखारे। अब जो है चिकन को पकाएंगे। देखिए कितना मसालेदार सा मज़ेदार सा लग रहा है। अब इसमें जो है 1 कप पानी डालेंगे और हमने इसे जो है तब तक पकाना है जब तक 50% जो हमारा चिकन पक ना जाए। देखिए हमारा चिकन जो है पक चुका है और हम जो है इसे भून रहे हैं। ये देखिए हमारा चिकन जो है वो 50% तक जो है पक चुका हुआ है। देखिए ऑयल ऊपर आ चुका है, चिकन जो है पक चुका है। अब मैं इसमें जो है चावल डालूंगी। इसको जो है मैंने फिरा लिया इस तरह से। अब इसमें जो है तली हुई प्याज डालेंगे और जो मसाला जो है पिसा हुआ था वो डालेंगे 1 टेबलस्पून इस तरह से। अब दोबारा से जो है इस पर बाकी जो हमारे चावल हैं वो डाल देंगे। और अब जो है इस पर थोड़ी सी जो हम तली हुई प्याज डाल देंगे और मसाला हम डाल देंगे 1/2 टीस्पून। बस इतना सा डालेंगे और अब जो है हम इसे दम पर रख देंगे 20 मिनट के लिए। फ्लेम जो है मेरा लो है। तो 20 मिनट हो चुके हैं। हमारी बिरयानी जो है हैदराबादी वो बिल्कुल रेडी है।
अब जो हम इसे डिश आउट करेंगे। ये देखिए कितनी ही मज़ेदार सी, और चिकन देखें आप मसालेदार सी है बिल्कुल। ये देखिए अब मैं इसे अपनी ट्रे में निकाल लूँगी। तो देखिए बहुत ही मज़ेदार सी, अमेजिंग सी, बिल्कुल डिफरेंट और बहुत ही मज़ेदार सी हमारी हैदराबादी बिरयानी जो है वो रेडी है। देखिए बहुत ही मज़ेदार सी लग रही है और इसका मसाला इससे भी ज़्यादा खाने में बहुत ही मज़ेदार होगा। तो अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलें। उससे आपको मेरे हर लेटेस्ट अपडेट और वीडियो सबसे पहले देखने को मिलेगी। और अगर आपने जो है मेरी मसालेदार बिरयानी, चिकन बिरयानी की रेसिपी नहीं देखी है, वो भी बहुत मज़ेदार बनी थी, तो उसका लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। वो भी बहुत मज़ेदार थी और आप मेरी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।